इस वक्त जो मनाजिर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये मुल्तान हेड मोहम्मद वाला से मुलिका आबादियों के मनाजिर हैं, जहाँ के बागात में बड़ी तादाद में आम के दरख्त लगे हुए हैं। इस वक्त पानी जो यहाँ पर मौजूद है वो तकरीबन 6 से 8 फीट तक पानी यहाँ पर मौजूद है, और इसी पानी की वजह से जो आम के दरख्त हैं वो बुरी तरह से जल और सड़ चुके हैं। और कहा यह जा रहा है कि आइंदा कुछ रोज़ तक ये दरख्त इसी तरह पानी की लपेट में रहेंगे, और बताया भी ये जा रहा है कि पानी कुछ रोज़ तक नहीं बल्कि कई माह तक यहाँ पर स्टेबल रहेगा। और पानी के खड़े होने की वजह से ही ये मुल्तान में आम की जो धरती है वो अब मज़ीद नुकसान का सामना करेगी, और इसी तरह आइंदा मौसम के लिए भी फसल शायद तैयार ना हो सके, और शदीद तौर पर नुकसान समझा जा रहा है। पानी का खड़ा होना और पानी का आइंदा कई माह तक खड़ा होना इन बागात को नुकसान पहुँचाएगा। और इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि जितना ज़्यादा नुकसान हो चुका है, इन बागात के अलावा जितनी तैयार खड़ी फसलें थी वो शदीद मुतासिर हुई हैं, और आइंदा मौसम में भी ये ज़मीन फसल के लिए मुतासिर रहेगी। और इसीलिए कहा यह जा रहा है कि पानी को यहाँ से जल्द अज जल्द निकालने के लिए इक़दामात होने चाहिए।